जब एक ऑयस्टर को काटा जाता है तो उसमें से मोती बाहर निकलते हैं, लेकिन इंसान ऑयस्टर को पागल बनाकर ये मोती बनवाते कैसे हैं? दरअसल एक नेचुरल मोती का बनना बहुत ही रेयर होता है, इसीलिए मार्केट में आने वाले 99% मोती ऑयस्टर को बेवकूफ बनाकर बनाए जाते हैं, जिसके लिए ऑयस्टर के अंदर इंसान सर्जिकली एक छोटा सा मेंटल टिश्यू और एक राउंड बीड रख देते हैं, जिससे ऑयस्टर को लगता है कि ये दोनों तो कोई बड़ी खतरनाक चीज है, और फिर वो खुद को बचाने के लिए इस बीड के चारों ओर नेकर नामक सब्सटेंस की कोटिंग बना देता है, जो वक्त के साथ परत दर परत मोटी होती जाती है और इवेंचुअली अपना नकली मोती बनकर तैयार हो जाता है।